हाँ जी दोस्तों, स्वागत है आज की हमारी एक और नई वीडियो में। तो जैसा कि लास्ट वीडियो में आपने देखा था, हम कर रहे थे अपने नए ट्रैक्टर की टेस्टिंग। तो उसमें जो है थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही थी। तो जिस बैटरी से ट्रैक्टर को पावर दे रहे थे, तो बैटरी लो होने के कारण ट्रैक्टर जो है प्रॉपर पावर नहीं लगा रहा था। तो अभी जो हमने बैटरी फुल चार्ज कर लिया, तो एक और छोटी सी टेस्टिंग करते हैं, उसके बाद जो है आगे कंटिन्यू काम करेंगे सेटअप पे। तो दोस्तों पावर आपने देख लिया है, काफ़ी जो है ठीक परफॉर्मेंस है ट्रैक्टर की। तो स्टीयरिंग ना होने के कारण ये बढ़िया तरीके से वर्क नहीं कर रहा, तो इसको आगे अपग्रेड करते हैं। उसके बाद जो है फुल हैवी टेस्टिंग और कर लेंगे आगे आने वाले टाइम में। तो अभी जो आगे काम कंटिन्यू करते हैं अपने सेटअप पे ही। अपना वाटर टैंक लेके आते हैं यहाँ पे, उसमें थोड़ी सी रिपेयर होनी बाकी थी, और उसी के साथ हमने यहाँ पे काम शुरू किया हुआ था डैम पे। और इसके साथ ये जो हाईवे है, इसकी बाउंड्री भी पक्की करनी है।
हाँ जी, तो दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पे अभी लुक देख सकते हैं डैम का, फिलहाल अभी फाइनल लुक नहीं है, काम जो इस पर थोड़ा सा स्लो चल रहा है। पहले ये पोर्शन पक्का किया था तो सूखने में टाइम लग गया, अभी जो है ये पोर्शन पक्का किया है। तो इसके बाद नेक्स्ट जो है हम डैम की थोड़ी सी बाउंड्री और बढ़ाएंगे और इसकी जो फाइनल शेप है उस पर काम करेंगे। तो यहाँ पे अपने फार्म की साइड आप देख सकते हैं फिलहाल 2 ही गायें बाहर है, बाकी सारी गायें शेड में चली गई हैं क्योंकि बाहर ठंड बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पे अपने कलेक्शन के कुछ ट्रैक्टर यहाँ पे खड़े हुए हैं। तो यहाँ पे आपको एक नया टूल देखने को मिल रहा होगा जो आपने पहले किसी वीडियो में नहीं देखा। तो ये जो टूल है ये इस्तेमाल होता है गेम के लिए जिसका नाम है ट्रैक्टर पुल। तो अपने इंडिया में ये गेम नहीं होता, यहाँ पे तो ट्रैक्टर टोचन होते हैं। तो दूसरी कंट्रियों में इस टूल के साथ एक गेम खेलते हैं। तो पुलिंग मशीन जो है वर्क कैसे करती है उसके बारे में आपको डिटेल में बता देता हूँ। तो फिलहाल आज की वीडियो में हम सिर्फ डेमो करेंगे, आगे आने वाली वीडियोज़ में जो है ट्रैक्टर में कॉम्पिटिशन करवाएंगे। तो अभी न्यू हॉलैंड ले आते हैं और उसके पीछे डालते हैं इसको, तो आपको डिटेल में बताऊँगा कि ये मशीन वर्क कैसे करती है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने जो है न्यू हॉलैंड जोड़ दिया मशीन के साथ। तो इसके दोनों तरफ हुक बनी हुई है, इस तरफ इसमें चैन लगी हुई है और इस तरफ एक प्रॉपर हुक बनी हुई है। तो ट्रैक्टर टोचन की तरह इस गेम में भी कुछ रूल सेम होते हैं, जैसे कि इसकी जो हुक है और ट्रैक्टर का वेट वो सेम होना चाहिए सभी ट्रैक्टर्स का, और हुक जिस हाइट पे है वो भी सेम होनी चाहिए सभी ट्रैक्टर्स में। तो इस मशीन में यहाँ पे वेट रखा हुआ है, यहाँ पे भी वेट है और यहाँ पे भी वेट है, और ये जो वेट है ये इस पे मूव होता है, यानी यहाँ पे फिक्स नहीं है, ये वेट फिक्स है, ये भी वेट फिक्स है। तो जैसे जैसे ये जो वेट है ये आगे को आता है ट्रैक्टर पे लोड बढ़ता जाता है। तो आपको मैं डेमो करके दिखाता हूँ। अभी जो है न्यू हॉलैंड आगे चलाएंगे और देखते हैं कहाँ तक इसको खींच पाता है। हो सकता है कि खींच के ले जाए क्योंकि वेट अभी इसमें एडजस्ट करना है, और ट्रैक्टर में भी वैसे तो वेट एडजस्ट करना है, बाकी देख लेते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आपने देख ही लिया कि ये जो वेट है ये बिल्कुल आगे आ चुका है, और जैसे ही वेट आगे आया ट्रैक्टर जो है वहीं पे रुक गया, स्लिप निकालने लग गया। तो वैसे तो ट्रैक्टर में भी अभी वेट एडजस्ट करना है, यानी न्यू हॉलैंड इससे ज़्यादा भी इसको खींच के ले जा सकता है। तो ट्रैक्टर पे थोड़ा सा वेट डाल के देखते हैं फ्रंट पे। तो दोस्तों जैसा कि आपने देख लिया कि वेट रखने के बाद जो है ट्रैक्टर आसानी से इसको खींच के ले गया, यानी हमें जो है इसमें और ज़्यादा वेट बढ़ाना पड़ेगा। वैसे अपने न्यू हॉलैंड में सिलिकॉन के टायर है तो इनकी ग्रिप भी काफ़ी ज़्यादा है। तो अभी जो है वेट वापस ऊपर आ गया क्योंकि इसमें थोड़ी सी कमियां हैं, काफ़ी लंबे टाइम के बाद इसको इस्तेमाल कर रहे हैं। तो अभी इसमें ऑयलिंग वगैरह होनी बाकी है, और इसमें ये जो हुक लगी हुई है ये काम आती है इसको वापस इसकी पोजीशन पर लाने में, ठीक है। यानी मशीन यहाँ से शुरू हुई थी तो हर राउंड में मशीन यहीं से ही शुरू करनी पड़ती है, तो इसलिए इसको वापस खींचने के लिए यहाँ पे हुक डाली हुई है। तो ये भी काम कर लेते हैं, अपना स्वराज लाते हैं 4x4 और इसको बैक वहां तक ले चलते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आपने देख ही लिया है ये हुक किस काम आती है और इस तरफ जो हुक है वो किस काम आती है। तो अभी जो मशीन को रिपेयर की ज़रूरत है तो इसको रिपेयर कर देते हैं। नेक्स्ट वीडियो में कंपटीशन करवाएंगे, तो कमेंट करना कि कौन कौन से ट्रैक्टर में कंपटीशन करवाएं। जॉन डियर, न्यू हॉलैंड, स्वराज, नाट 11, वो जो पीछे खड़ा है उसका कंपटीशन अभी नहीं होगा क्योंकि उसको अपग्रेड करना है। तो इनमें से किसी भी ट्रैक्टर का आप कमेंट कर सकते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में प्रॉपर कंपटीशन करवाएंगे किन्हीं 2 ट्रैक्टर्स में, ठीक है। तो ठीक है दोस्तों, ये वीडियो यहीं भी करते हैं एंड। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।